हेलो, ये है और एक नया व्लॉग। और इस व्लॉग में मैं आपको दिखाने जा रही हूँ हमारा कार डिलीवरी का पूरा वीडियो। मैंने ऑलरेडी शॉर्ट अपलोड कर दिया है और ये है पूरा व्लॉग। और मैं बहुत खुश हूँ कि आज हमारी नई कार डिलीवरी है और मेरा एक्साइटमेंट तो भाई बहुत ही ज़्यादा है अब। और ये हम पहुँच गए शोरूम के पास। ये है हमारी कार, अभी डिलीवरी नहीं हुई। पापा थोड़े पेपर्स पे सिग्नेचर रख रहे हैं अभी और मैं यहाँ एक्साइटमेंट से अंदर बहुत एक्साइट हो रही हूँ एक्चुअली। ये रही हमारी नई कार टाटा पंच और मैं बहुत ही खुश हूँ कार डिलीवरी लेने के बाद। और हम इसको बीच ले आए पहली बार, तो हम सब बहुत खुश थे। हम वीडियो कॉल करके सबको दिखा रहे थे और हम लोग ऐसे गाड़ी में बाहर घूम रहे थे। इट्स सो गुड। कार तो बहुत ही अच्छी है। तो बस ये व्लॉग के लिए इतना ही। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिए और वीडियोस देखने के लिए।